beautiful weather of Faisalabad. मान दरवाजे को नहीं लाया, चल आती लग गई। Beautiful weather, beautiful weather of Faisalabad. पैंट नहीं पानी, पैंट नहीं पानी। ये असर की नमाज के बाद का टाइम है, लेकिन अल्लाह ताला की कुदरत है कि शाम से भी ज़्यादा अंधेरा हो चुका है। हर तरफ काली घटा छाई हुई है। फैसलाबाद का ये मौसम है और आज अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा करम किया है फैसलाबाद के लोगों पर कि अपनी बारान रहमत नाज़िल फरमाने वाला है। और ये हर तरफ काली घटा छाई हुई है, आप देख रहे हैं। बहुत ज़्यादा गर्मी थी, लेकिन अल्लाह ताला ने अपनी रहमत की और मौसम बहुत ज़्यादा खुशगवार कर दिया। अभी चंद ही लम्हों बाद कैट्स एंड डॉग की बारिश होने वाली है, जिसको हम कहते हैं कि मूसलाधार बारिश। अभी बारिश हो रही है लेकिन कम हो रही है। अभी सिर्फ चारों तरफ काली घटा छाई हुई है और बहुत ही खूबसूरत नाज़र है। अल्लाह की रहमत है।
खूबसूरत मौसम में लहलहाते दरख्त कितने खूबसूरत मनाज़र पेश कर रहे हैं। ये अल्लाह ताला की ख़ास कुदरत है, अल्लाह ताला की ख़ास इनाम है, अल्लाह ताला की ख़ास रहमत है हम पर, जो कि अल्लाह ताला ने नाज़िल फरमाई।